दुनिया से मरकर विलुप्त हुए ऐसे जानवर जिन्हें साइंटिस्ट दोबारा जिंदा करने में लगे हुए हैं। सबसे पहले वुडली मैमथ। ऐसा माना जाता है कि यह 10,000 साल पहले इस धरती से विलुप्त हो गए थे, लेकिन 21 जून 2022 को एक प्रिजर्व्ड मैमथ का बच्चा मिला। साइंटिस्ट के अनुसार इसमें से उन्हें इनफ डीएनए मिल जाता है तो वो इसे अफ्रीकन एलिफेंट के डीएनए से मिक्स कर वुडली मैमथ को जिंदा कर सकते हैं। नेक्स्ट, सोलर टूथ कैट। साइंटिस्ट को काफी पहले एक पुराने टायर के गड्ढे से इनके अवशेष मिले थे। हालांकि प्रॉपर डीएनए नहीं मिला, लेकिन साइंटिस्ट के मुताबिक अगर सांबर के डीएनए को अफ्रीकन लायन के डीएनए से मिक्स कर दिया जाए तो शायद ही हम इस 8 इंच लंबे दांत वाली बिल्ली को बाहर घूमते देखें।